हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल कढ़ाई से थाली तक। आज हम बनाने जाएंगे वाइट सॉस पास्ता, जिसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे 150 ग्राम पास्ता, जो कि पेन्ने पास्ता है। इस शेप के होते हैं और ये इसका फर्स्ट स्टेप है। सेकेंड स्टेप में आपने जैसे देखा, मैंने पानी ले लिया है 1 लीटर और इसको बॉईल करने के लिए रखा है। जब इसमें एक उबाल आए तभी आप पास्ता डालें। आप देख सकते हैं बबल्स उठ रहे हैं इसमें। हम थोड़ा सा ये और गर्म होता है तो वैसे ही पास्ता इसमें डालेंगे। आप चाहें तो सॉल्ट भी इसमें डाल सकते हैं, बट यहाँ मैं डायरेक्ट डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने जो पानी बॉईल होने को रखा था उसमें एक बहुत अच्छी उबाल आ चुकी है। ये बहुत हीट हो चुका है। तो इस स्टेज में हम इसमें डालेंगे हमारा जो पेने पास्ता हमने लिया था, जो कि अभी कच्चा है, उसे इस तरीके से हम इसमें डाल देंगे। फ्लेम को आप मीडियम टू हाई रख सकते हैं। फ्रेंड्स, बीच बीच में इसे स्टर करना है जिससे ये आपके बेस में चिपके ना। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने जो पास्ता बॉईल होने को रखा था वो कम्प्लीटली बॉईल हो चुका है। बट कई लोग के माइंड में एक क्वेश्चन है कि हम ये कैसे कंफर्म करें कि ये पूरी तरीके से पका है कि नहीं, या पास्ता बनाने के लिए ये परफेक्ट है कि नहीं। तो उसके लिए एक ट्रिक मैं आपको आज बताऊंगी। तो ट्रिक फॉलो करने के लिए आपको इस तरीके से एक पास्ता लेना है और उसे कुछ इस तरीके से नाइफ से काटना है। तो इसमें आपको एक रिंग टाइप का नज़र आएगा। हो सकता है कैमरा में नज़र नहीं आ रहा होगा, बट इस तरीके से आप काटेंगे ना तो इसके एंड्स पे आपको एक रिंग टाइप का नज़र आएगा। तो उससे आप समझ सकते हैं कि ये एकदम परफेक्ट है। नेक्स्ट स्टेप में आपको इस तरीके से पास्ता को स्ट्रेनर में निकाल लेना है और फिर उसके बाद वॉश करना है इसे। पास्ता को धो लेने के बाद आपको इसमें के एक्स्ट्रा पानी को हटा देना है। देन इसमें 1 टेबलस्पून ऑयल डालना है और इसे अच्छी तरीके से अपने हैंड से टॉस कर लेना है। आप चाहें तो स्पून के भी हेल्प से आप टॉस कर सकते हैं, बट हैंड से आप करेंगे तो ज़्यादा परफेक्टली होगा। ऐसा करने से ये आपस में चिपकेंगे नहीं और आपको रेस्टोरेंट स्टाइल वाइब्स देंगे। नेक्स्ट स्टेप है वाइट सॉस पास्ता प्रिपेयर करने के लिए इंग्रेडिएंट्स क्या क्या ज़रूरी है ये जानने का। तो यहाँ हम बटर लेंगे। आप अनसॉल्टेड एज वेल एज सॉल्टेड बटर ले सकते हैं, जो कि आपको 3 से 4 चम्मच लेना है। मैंने यहाँ अमूल बटर का यूज़ किया है। देन आपको मैदा लेना है, जो कि 3 से 4 चम्मच लेना है। मिल्क यहाँ पे मैंने लिया है 500 ml। आपको यहाँ ओरिगेनो चिली फ्लेक्स का यूज़ करना है। मैंने यहाँ पे डोमिनोज का लिया है क्योंकि इस कंपनी का ज़्यादा टेस्टी होता है और ये सीजनिंग आपके पास्ता को बहुत स्पेशल बना देता है। साथ में मैंने यहाँ पे चीज़ में लिया है अमूल चीज़ ब्लॉक। आप यहाँ पे चीज़ स्लाइस का भी यूज़ कर सकते हैं। देन है हमारा सॉल्ट, जो कि नमक होता है, और ये आप अपने स्वाद अनुसार लेंगे। नेक्स्ट स्टेप जो है, यहाँ पे हम आपको बहुत स्पेशल चीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि है शुगर। यस, आपको बाकी जगह नहीं बताया जाएगा, बट शुगर जो है आपके वाइट सॉस पास्ता को बहुत अमेजिंग बना देता है। सो इसे स्किप ना करें। एक चीज़ ध्यान में रखने वाली बात है कि हम जब भी अपना वाइट सॉस पास्ता का वाइट सॉस रेडी करने वाले हैं तो हमें अपने फ्लेम को कम से कम रखना है, मीन्स सीम पे रखना है। इसे हाई पे बिल्कुल ना रखें, वरना बटर आपका जल जाएगा। यहाँ पे मैं करीब 3 चम्मच बटर की यूज़ करने जा रही हूँ, जो कि मैंने क्यूब में ही डायरेक्ट कट कर लिया है। आप चाहें तो इसे स्पून से भी मेजर कर सकते हैं। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप जितना बटर लेंगे उतना ही आप मैदा भी लेंगे। अगर आप 3 टेबलस्पून बटर ले रहे हैं तो 3 टेबलस्पून आपको मैदा भी लेना है। यहाँ हमारा बटर मेल्ट हो गया है, तो अब हम डालेंगे इसमें मैदा। 1, 2 और ये 3। अब इसे हैंड विस्क की मदद से अच्छे से चलाएंगे। कुछ इस तरीके से आपको चलाना है।
इसे ब्राउन नहीं होने देना है बिल्कुल भी। आप देख सकते हैं ये जो टेक्सचर है काफ़ी क्रीम कलर में हो चुका है। इस स्टेज में हमें मिल्क ऐड करना है। तो इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा मिल्क ऐड करेंगे, एक बार में सारे नहीं डालने हैं, अदरवाइज वो लम्स पड़ जाएंगे। और धीरे धीरे इसे ऐड करते जाना है आपको। और मिक्स भी करते चलना है। कंटिन्यूस आपको स्टर करना है, अदरवाइज आपका जो वाइट सॉस है वो बिगड़ जाएगा, उसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो आपको इसे कंटिन्यूसली एक हाथ से आपको मिल्क ऐड करना है, एक हाथ से स्टर करना है। इस तरीके से जितना भी आप 500 ml ले रहे हैं तो उसे धीरे धीरे ऐड करते हुए स्टर करना है। आप देख सकते हैं हमारा जो वाइट सॉस है वो काफ़ी अच्छा है, लम्स फ्री है, इसमें बिल्कुल लम्प नहीं है और ये काफ़ी क्रीमी टेक्सचर है। आप देख सकते हैं हमारा जो वाइट सॉस था उसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक हो गई है। तो इस स्टेज पे हमें क्या करना है, हमें चीज़ लेना है और उसे ग्रेट करके इसमें मिक्स कर देना है। मैंने यहाँ पे ये चीज़ लिया है और इसे मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। इस तरीके से जो हमने अपना चीज़ डाला है उसे डाल के मिक्स अप करेंगे अच्छे से हैंड विस्क से। देन अगर आपको ये थिक लग रहा हो तो थोड़ा बहुत मिल्क जो है वो आप और ऐड कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा थिक लग रहा है, मैं यहाँ पे थोड़ा सा मिल्क ऐड कर रही हूँ। देन उसको आप फिर से विस्क की मदद से चलाएंगे। यहाँ नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा वो है हर्ब्स मिक्स करने का। तो यहाँ मैंने लिया है ऑरिगेनो, ड्राई पार्सले लीव्स और थोड़े से चिली फ्लेक्स। इसको डालने से आपका जो टेस्ट है पास्ता का वो और इंक्रीज होके आएगा। तो इसे भी मिक्स अप कर लेंगे आप अच्छे से इस तरीके से। और इसमें हम डालेंगे इस स्टेज पे शुगर जो हमने लिया था उस टाइम, 1 स्कूप जस्ट डालना है, उससे ज़्यादा नहीं। ये 1 टीस्पून के बराबर है। और इसे भी मिक्स कर देंगे इसमें अच्छी तरीके से। इन्हें इन सबको मिक्स करना है अच्छे से। यहाँ पे मैंने आपको स्पेशल इंग्रेडिएंट ऐड करना बताना भूल गई। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर जो होती है ना, ब्लैक पेपर पाउडर, वो डालना है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हम देखेंगे हमारा पैन गरम हो गया है। तो ये नेक्स्ट स्टेप है कि हम अपना एक पैन लेंगे, उसे गरम करेंगे। ऑयल गरम हो जाने पे हम जो भी अपने वेजीज लिए हैं, मैंने यहाँ पे अनियन एंड कैप्सिकम लिया है, आप चाहें तो कैरेट वगैरह रेज सकते हैं। और इसे इसमें फ्राई करेंगे। इसे इस तरह से आप सॉट करेंगे। हाफ कुक्ड होने तक इसे पकाना है हमें। सो फ्रेंड्स, हमने जो हाफ कुक्ड किए थे वेजिटेबल्स उसको इस वाइट सॉस में मिक्स करेंगे। इसके बाद हम डालेंगे इसमें हमारे बॉइल्ड वाइट पास्ता जो कि हमने शुरू में ही बॉईल करके रखे थे। धीरे धीरे से इन्हें मिक्स
कर लें। मैं जैसा कि आपको अपने फर्स्ट वीडियो में भी बताई थी कि मुझे जो सॉल्ट डालने की आदत है वो सबसे लास्ट में, तो यहाँ पे भी मैं सॉल्ट जो है अब मिलाने जाऊँगी। यहाँ सॉल्ट जो है मैं पहले 1 चम्मच से थोड़ा कम ले रही हूँ। इसे स्प्रिंकल करते हुए हर तरफ डालना है। देन आपको इसे पलटाना है कि ताकि जहाँ पे नमक नहीं पड़े हैं हम वहाँ नमक डालेंगे। इस तरीके से उल्टा कर देना। गैस को इस टाइम सिम पे रखें। देन अगेन हमको 1 चम्मच से थोड़ा कम नमक लेना है और हर तरफ फैला के इसमें मिक्स करना है। थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा ले सकते हैं आप और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा पास्ता कितना अच्छा प्रिपेयर हो चुका है, एकदम क्रीमी है और ये एकदम रेडी है कढ़ाई से थाली तक खाने के लिए। सो हम अब इसको सर्व करेंगे। सो फ्रेंड्स मैंने इसे यहाँ सर्व कर लिया है, मैंने कढ़ाई से प्लेट में निकाल लिया। अब मैं यहाँ इसकी बेसिक गार्निशिंग करने जा रही हूँ, जो कि मैं पहले चिली फ्लेक्स से करूँगी। चिली फ्लेक्स फ्रेंड्स बहुत अच्छा एक लुक भी देने का काम करता है। बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, अदरवाइज़ ये थोड़ा स्पाइसी हो जाएगा। देन आप ओरिगेनो डालें। देन एक मिंट लीव। सो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे अपने पास्ता को कढ़ाई से थाली में या प्लेट में निकाल लिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसकी गार्निशिंग थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स से की है और ओरिगेनो से और साथ में मिंट लीव से। सो अब बारी है टेस्ट करने की। ये बहुत क्रीमी है, देख के ही बहुत अच्छा लग रहा है, खाने में भी ये काफ़ी अच्छा होगा। इट्स डिलीशियस फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर घर में ट्राई करें। थैंक यू सो मच मेरे वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें। थैंक यू।